What is up guys, this is Sumit Kumar. Welcome back to my channel. आशा करता हूँ आप सब बढ़िया से होंगे. As you have already read in titles, आपको पता चले गया होगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ. Yes, I am going to visit McLeodganj, धर्मशाला in हिमाचल प्रदेश. Alright, ये जो travel vlog है ये 2 parts में आएगा. So keep watching and enjoy the journey with me. Alright, it's 5:48 in the evening और मेरी बस है अभी 7:30 की. And I'm all set. So let's go. Alright guys, just wanted to tell you something that हाँ मैं दिल्ली से धर्मशाला अकेले ट्रैवल कर रहा हूँ बट दिस इज़ नॉट अ सोलो ट्रिप. मेरे जो कुछ मित्र हैं वो एक दिन पहले ही धर्मशाला पहुँच चुके हैं और इस तरीके से हमने प्लान क्यों किया, इसके पीछे क्या कहानी है ये मैं आपको बताऊँगा जब मैं अब मैक्लोडगंज पहुँच जाऊँगा. राइट नाउ इट्स 11:10 इन द नाइट और दिस इज़ आवर फर्स्ट हॉल्ट हियर. गुड मॉर्निंग गाइज, जस्ट रीच्ड धर्मशाला और मेरे पीछे है ये धर्मशाला का बस अड्डा. अब यहाँ धर्मशाला से मुझे जाना है मैक्लोडगंज जो यहाँ से ऑलमोस्ट 10 किलोमीटर्स हैं. नाउ वी आर टेकिंग दिस लोकल बस टू रीच मैक्लोडगंज फ्रॉम धर्मशाला एंड इट विल चार्ज यू 20 रुपीज़ पर पर्सन. सो आई जस्ट रीच्ड मैक्लोडगंज. राइट नाउ इट्स 8:20 इन द मॉर्निंग और अब बारिश शुरू हो गई है और ये है मैक्लोडगंज का मेन स्क्वायर. मतलब मैं ट्रिप पर जाऊँ बारिश ना हो ऐसा हो नहीं सकता. आई एम जस्ट वेटिंग फॉर नरेंद्र भैया टू कम. ये है भाई अपना होटल जहाँ हम स्टे कर रहे हैं. Alright guys, now I tell you the reason behind why I traveled alone from Delhi to here in McLeodganj. तो ये मेरे फ्रेंड्स हैं नरेंद्र भैया, आप तो इनसे मिल चुके होंगे. वो मोहित है और ये पूरन भैया है. तो कहानी कुछ इस प्रकार है कि हम यहाँ धर्मशाला आए हैं मैच देखने के लिए इंडिया और श्रीलंका का. हमने टिकट ऑनलाइन बुक की थी लेकिन उनके टर्म एंड कंडीशन कुछ इस तरीके से थे कि हमें यहाँ पर आके फिजिकली भी टिकट कलेक्ट करनी पड़ी स्टेडियम से. तो ये एक दिन पहले आ गए यहाँ पे और उन्होंने फिजिकली टिकट यहाँ से कलेक्ट की. मैं आया हूँ आज सुबह यहाँ पर. अब जाएंगे आज शाम को मैच देखने के लिए धर्मशाला. ऑलराइट गाइस, मैं आपको अपना रूम टूर करवा देता हूँ. ये अपना रूम एक सिंगल, एक डबल बेड दिया हुआ है, एक इस तरफ सिंगल बेड है, इधर किचन है और इस तरफ वॉशरूम है. और मैं आपको यहाँ से बालकनी से आपको बाहर का व्यू दिखाता हूँ कैसा है. लुक एट द व्यू गाइस. वो सामने दौलतदार रेंज माउंटेन्स हैं और रेन हैज जस्ट स्टॉप नाउ एंड वी मेड अ प्लान टू गो आउट इन फ्यू मिनट्स. नाउ वी आर हेडिंग टूवर्ड्स बागसूनाग वाटरफॉल और हम यहाँ से पैदल ही जा रहे हैं बेहतरीन दृश्य देखते हुए. आपको एक चीज़ दिखाता हूँ. हम हैं अभी मैक्लोडगंज में और वो सामने धर्मशाला है और वो है उधर धर्मशाला का क्रिकेट स्टेडियम. ये देखिए. मैक्लोडगंज की एक बहुत अच्छी खासियत है, एक बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आपको जो भी प्लेसेस विज़िट करनी है वो आप बाय वॉकिंग कर सकते हैं. अभी हम जा रहे हैं बागसूनाग वाटरफॉल की तरफ जो कि मैक्लोडगंज मेन स्क्वायर जो मार्केट है वहाँ से 2-2.5 किलोमीटर है. तो हम बाय वॉकिंग ही वहाँ जा रहे हैं. ये है बागसूनाग टेम्पल जो भगवान शिव को समर्पित है.
और ये टेंपल के सामने है एक पूल, और यहाँ से व्यू देखो गाइस। ये तालाब में नहाने का समय दिया हुआ है, आप इस पूल में नहा भी सकते हैं। बस अभी हम नहा कर निकले हैं। अब चलते हैं भागसुनाग वाटरफॉल की तरफ। वो सामने है भागसुनाग वाटरफॉल। यहाँ से पूरा ट्रैक करते हुए जाना होगा। इस तरह की खाने की जगह भी आपको रास्ते में मिल जाएगी। ट्रैक का रास्ता देखो, अच्छा रास्ता है। अच्छा लगता है। अभी थोड़ी देर बाद 100 मीटर बाद लगेगा। रास्ता तो ठीक है लेकिन काफ़ी स्टीप है। देखो यार कितना स्टीप है ये रास्ता, पूरा एकदम ऑलमोस्ट सीधा ही है। यहाँ से व्यू देखो, वाह। और वहाँ पे जिप लाइन है, अगर आप चाहते हैं तो ये जिप लाइन भी आप ट्राई कर सकते हैं। अब धीरे गई है, पहले तो भाई राजधानी की तरह गई। तो हमारे पीछे जो वाटरफॉल है वही है भागसुनाग वाटरफॉल। नाउ वी आर गोइंग बैक टू मैक्लोडगंज मार्केट। लेकिन रास्ता काफ़ी अच्छा है, तो आप बाय वॉकिंग 15-20 मिनट्स में पूरा रास्ता कवर कर सकते हो आराम से। The view is so amazing here. वो जो एरो का निशान है ना इधर कैमरे में, और उसको दबाओ। देखना देखना देखना, ये कहते हो। अब हम जा रहे हैं धर्मशाला स्टेडियम इंडिया और श्रीलंका का क्रिकेट मैच देखने के लिए। इंडिया इंडिया इंडिया। पहले हमने शेयरिंग ऑटो लिया 20 रुपीज़ पर पर्सन के हिसाब से, जिसने हमें धर्मशाला बस स्टैंड तक छोड़ा। फिर हमने ये बस ली 10 रुपीज़ पर पर्सन के हिसाब से, उन्होंने हमें थोड़ा सा और आगे छोड़ा वहाँ से। अब हम जा रहे हैं पैदल स्टेडियम के लिए। मेरे पीछे ये HPCA का स्टेडियम धर्मशाला में, एंड इट इज़ माई फर्स्ट टाइम टू बी हियर। मैंने कोई क्रिकेट मैच कभी स्टेडियम में नहीं देखा, सो आई एम सुपर एक्साइटेड। और ये जो स्टेडियम है ये वर्ल्ड हाईएस्ट स्टेडियम है इन द वर्ल्ड, एट अ हाइट ऑफ अराउंड 4700 फीट फ्रॉम द सी लेवल। और तुम्हारे में नहीं आ रहा? किसान के दोनों कह रहे हैं किसू बेबी 2 रन हो गए, 2 रन हो गए। नाउ वी आर गोइंग बैक टू आवर होटल। हम मैच ख़त्म होने से 2-3 ओवर पहले ही बाहर निकल गए, क्योंकि हमें थोड़ा भीड़ से भी बचना था। और हमारा दूसरा कंसर्न ये था कि हम टाइम से जितना जल्दी बाहर निकल सके और कोई गाड़ी बस पकड़ के वापस मैक्लोडगंज पहुंच सके,
क्योंकि रात हो रही है और गाड़ी में ना थोड़ा मुश्किल है, हमें पता नहीं है क्योंकि हमें आइडिया नहीं है कि यहाँ पे क्या टाइमिंग्स है बस की या कोई टैक्सी वगैरह की। तो हम निकल गए हैं, अभी पैदल जा रहे हैं, देखते हैं कुछ मिलता है या नहीं। इंडिया वर्सेस श्रीलंका का मैच बहुत ही बढ़िया था। इंडिया को जिताने में जडेजा और श्रेयस अय्यर ऑफ कोर्स उनका बहुत बड़ा हाथ है। श्रेयस अय्यर ने बहुत बढ़िया पारी खेली। श्रीलंका ने भी अच्छा खेला। श्रीलंका का एक प्लेयर है, आई डोंट नो हिज नेम, आई एम सॉरी, कुछ पी से था, उसने भी 70-80 रन के आसपास बनाए। तो मैच वॉज नाइस। जा रहे हैं अपनी होटल की तरफ, होटल पहुंचकर बात करते हैं। We just came back to our hotel few minutes back and right now it's 11:50 in the night. बस अभी अपना डिनर करने जा रहे हैं हम। Just done with the dinner guys. आज बहुत जगह घूम लिए, बहुत थक चुके हैं, बस अब सोते हैं। If you have watched this video till here, give a thumbs up. इसका एक नेक्स्ट पार्ट भी आएगा, so stay tuned। कल भी बहुत सारी चीज़ें कवर करनी है। मिलते हैं, गुड नाइट।